Assalamu alaikum students, I'm here with the chapter family of sociology of social studies of 9th standard. This is the first chapter in the sociology part of social studies. It is a family chapter. The chapter name is the family. Students, the name family is not a new one for you all. It is a very familiar name. It is a very familiar word. It is a very famous word. Okay. Very popular, very well known word. That means family. Family. What do you mean? What do you understand by family? During the time from which the man exists, the life of man exists on the earth, the sequence of emerging the families have been started. Okay. When the man came on this earth, in this world, and from that man, the existence of family, the beginning of family, the entities of families have been emerged. Okay, family is actually a small institution which constitutes the society, which gives the shape to the society, which gives the shape to the residential areas, which gives the shape to the towns, villages, and also the cities, and also the districts, and also the state, and also the countries. Wherever you find the peoples living, you will be finding the families. Obviously, there will be families. And so, among other kind of regardless or references, okay, among other associations, among all the other associations, the main important associative for any individual man is his or her family. Okay, family is actually a social institution. Okay, apart from this institution, human being come across various different institutions in everyday life, different centers in everyday life. Different places. Man and human being go to the very different places in everyday life. For example, students go to school, workers go to their offices, okay, workers go to their working sites, working centers, and businessmen go to their business enterprise centers. So there they will find different kind of families. Okay, but the family in which the human being is living, is surviving, it is very basic and very foremost part. Okay, and the word family is emerged from the Latin word famulus, which means to serve. Okay, famulus means to serve. Serve ka matlab hai kisi ke kaam aana, किसी की खिदमत करना. तो बच्चों, ये आपका फर्स्ट चैप्टर है सोशियोलॉजी पार्ट में, जो कि सोशल स्टडीज का ब्रांच है 9th स्टैंडर्ड का. इसका नाम है फैमिली. फैमिली आपके लिए कोई नया नाम तो नहीं है, कोई नया वर्ड तो नहीं है. इंसान अपनी डेली लाइफ में बहुत से मुकामात को जाता है, जैसे कि स्टूडेंट है स्कूल को जाते, वर्कर है अपने ऑफिस को जाते, बिजनेसमैन है अपने बिजनेस की दुकान को, शोरूम को, अपने बिजनेस साइट को जाते. तो हर जगह उन्हें एक अलग अलग फैमिली मिलती. बिजनेस करते हैं तो बिजनेस की एक फैमिली है, जैसे कि ओनर है, मैनेजर है, एडमिनिस्ट्रेटर है, वर्कर्स है, लेबर्स है, ठीक है, वो अलग फैमिली है. ऑफिस में जाते हैं, वर्कर्स के ऑफिस एम्प्लॉयज की एक फैमिली है. ओके, हेड ऑफ द ऑफिस है, सबॉर्डिनेट ऑफ द ऑफिस है, और मैनेजर ऑफ द ऑफिस है, और वर्कर्स ऑफ द ऑफिस, वो एक फैमिली है. लेकिन सबसे मेन इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द लाइफ एक इंसान के लिए उसकी खुद की फैमिली है, ठीक है, उसकी खुद की फैमिली, जिसमें उसके पेरेंट्स, उसके वाइफ, उसके चिल्ड्रन, उसके हस्बैंड रहते हैं. तो फैमिली ये एक्चुअली एक लैटिन वर्ड है. फैमिली एक लैटिन वर्ड फैमुलस में से डिराइव किया गया वर्ड है. फैमुलस का मीनिंग है टू सर्व, किसी की खिदमत करना, किसी के काम आना. ओके, किसी का काम आना. अब फैमिली का हमारे दुनिया में फैमिली अगर हम कहेंगे तो हमारे माइंड में क्या ख्याल आएगा?
हमारे फादर, हमारे मदर, हमारी वाइफ या फिर हमारे हस्बैंड और हमारे चिल्ड्रन, हमारे ब्रदर्स, हमारे सिस्टर्स, हमारे कजिन्स, हमारी सिबलिंग्स, ये फैमिली है। ठीक है, पहले के दौर में ये नजरिया था सोचने का कि अगर फैमिली के बारे में पूछा जाता तो कहते थे कि मेरे फैमिली में मेरे फादर रहते, मेरे मदर रहते, मेरे सिस्टर्स रहते, मेरे ब्रदर्स रहते, मेरे सिबलिंग्स रहते और मेरे कजिन्स रहते। लेकिन जैसा जैसा दौर बदलते गया बच्चों, मीनिंग्स चेंज होते रहते। फैमिली आज के दौर में फैमिली का मतलब है अपने स्पाउस और अपने चिल्ड्रंस। फैमिली मेंबर्स, टुडे द अदर मेंबर्स आर नॉट द फैमिली मेंबर्स। यहाँ पे देखिए, टुडे द अदर मेंबर्स आर नॉट द फैमिली मेंबर्स। नाउ फैमिलीज विच हैव नो चिल्ड्रन बट हैव ओनली द फादर एंड मदर एंड फैमिलीज दैट हैव अडॉप्टेड चिल्ड्रन आर ऑल्सो देयर। ठीक है, आज के दौर में फैमिली का मतलब ये हुआ कि हाँ, हस्बैंड को अगर पूछे आपकी फैमिली में कौन कौन रहते हैं तो वो कहेगा मेरी वाइफ है, मेरे बच्चे हैं। वो ये नहीं कहेगा कि मेरे पेरेंट्स हैं, मेरे भाई बहन है। नहीं, आज के दौर में फैमिली का मीनिंग चेंज हो चुका है। अगर आप किसी लेडी से पूछें कि आपके फैमिली में कितने लोग रहते हैं तो वो कहेंगे कि मेरे अगर वो अनमैरिड हैं तो वो कहेंगे मैं पेरेंट्स के साथ रहती हूँ, और अगर वो मैरिड हैं तो वो कहेंगे मेरे हस्बैंड है, मेरे बच्चे हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो द रिलेशनशिप ऑफ द फैमिली मेंबर्स इज डिटरमाइंड बाय किनशिप। और फैमिली मेंबर्स के बीच में जो रिलेशनशिप है, जो ताल्लुक है, जो बंधन है, वो किस तरह डिटरमाइन किया जाएगा? किनशिप के हिसाब से। किनशिप यानी सिला रहमी के हिसाब से, सिला रहमी के हिसाब से, नरमी के, यानी उनके साथ बिहेवियर के हिसाब से डिटरमाइन किया जाएगा कि फला बंदे के, फला दो बंदों के बीच में क्या रिलेशनशिप है। द फैमिली इंक्लूड्स मैरिज, किनशिप और एडॉप्शन। ओके, और आज के दौर में फैमिली और फैमिली का कैरेक्टरिस्टिक क्या है, फैमिली के खुसूसियात स्पेशलिटीज क्या है, फैमिली के कैरेक्टरिस्टिक क्या है। फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक है फैमिली इज यूनिवर्सल। फैमिली इज यूनिवर्सल, फैमिली इज यूनिवर्सल का मतलब ये है बच्चों कि आप सारी दुनिया में किसी भी शहर में जाओ, किसी भी मुल्क में जाओ, किसी भी कंट्री में जाओ, किसी भी सिटी में जाओ, आपको ये सिस्टम मिलेगा कि हर कंट्री में, हर सिटी में, हर शहर में, जहां जहां पर इंसान की आबादी है वहां वहां पर आपको इंसान के फैमिलीज मिलेंगे। इवन आप जंगल में जाएंगे, आदिवासी लोगों के भी उनके खुद के फैमिलीज होते हैं। ये ह्यूमन बींग्स में फैमिलीज होते हैं। दैट मींस फैमिली इज यूनिवर्सल, ये एक ऐसी चीज है जो हर जगह पाई जाती है। सेकेंड इज, इट इज अ बेसिक यूनिट फॉर ऑल सोशल एक्टिविटीज। मतलब इट इज अ बेसिक यूनिट फॉर ऑल सोशल एक्टिविटीज, मतलब ये कि एक इंसान की जो जिंदगी की शुरुआत होती है वो फैमिली से होती है। जैसा कि एक छोटा बच्चा है, उसकी पढ़ाई की शुरुआत कहाँ से होती है? उसके घर से होती है। हम शायद बहुत मतलब सुने होंगे, सबसे पहला मदरसा माँ का गोद होता है, सबसे पहला मदरसा माँ का गोद होता है। इसी तरह इंसान के जितने भी बेसिक पार्ट्स ऑफ लाइफ है, जैसे कि चाइल्डहुड है, बचपना है, खेलने कूदने का दौर है, और पढ़ने लिखने का दौर है, और अकल सीखने का दौर है, शऊर आने का दौर है, ये सारे दौर जो है फैमिली से ही शुरू होते हैं। ठीक है, इंसान हर चीज जिंदगी की हर मोड़ पे, जिंदगी के हर मोड़ पे जिंदगी गुजारने का जो तरीका सीखता है वो कहाँ से? फैमिली से सीखता है। तो मतलब ये कि फैमिली उसकी बेसिक यूनिट है उसके सारे सोशल एक्टिविटीज के लिए। थर्ड पॉइंट है कंटिन्यूअस रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड सोशल अकाउंटेबिलिटी। कंटिन्यूअस रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब फैमिली का एक मेंबर है, जैसे कि आपके फादर है, एक मरतबा जब आप पैदा हुए तो उस वक्त आपके फादर बने, तो हमेशा के लिए जब तक वो जिंदा है वो आपके फादर बने रहेंगे, और हमेशा के लिए उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन गई कि वो फादर बने रहे। इसी तरह आप सन है, आप बेटे हैं, एक मतलब आप पैदा हुए तो आपके मरने तक आप बेटे बन के रहेंगे आपके पेरेंट्स के लिए, और आप बेटे की जिम्मेदारी निभाना, तो वो कंटिन्यूस रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ओके, इसी तरह आपकी बहन है, एक मतलब आपको बहन पैदा हो गई तो अब जब तक आपकी बहन जिंदा है और जब तक आप जिंदा हैं आप एक उसके भाई हैं, और भाई होने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको जिंदगी पर निभाना है, तो ये कंटिन्यूस रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और ये सोशल अकाउंटेबिलिटी है, फैमिली जो है अपने जिम्मेदारियों का एहसास दिलाती है। ओके, और इस तरह और किस तरह
हार्मोनियसली, नरमी और खुश दिली के साथ जिंदगी गुजारने वो तरीका सिखाती है फैमिली अपने पड़ोसी के साथ और अपने रिश्तेदारों के साथ।